सर यहाँ का जो भी कीबोर्ड है कोई काम नहीं कर रहा है। प्रशासन को हम लोग शुरू से ही करते हैं कि सर आइए देखिए उनकी जितने भी बंदे थे ज़्यादातर आर्म फोर्स के रिटायर बंदे हैं, बोला साहब हमको मना है ये छूना, सब हमको ये छूना मना है। हमने कहा टेक्निकल स्टाफ बनाओ, इनका टेक्निकल स्टाफ सर पूरा एग्जाम हो गया नहीं आया साहब। कीबोर्ड का हाल ऐसा है कि पूरे इंस्टीट्यूट में कोई भी बंदा 35 वर्ड निकाल के दिखा दे। जब टेस्ट होता है उससे पहले 10 मिनट के लिए एक वो डेमो होता है। हाँ नहीं चल रहा था सर, हम लोगों ने कहा कंप्लेन किया, लेकिन इनका कोई टेक्निकल स्टाफ नहीं आया साहब, कोई चेंज नहीं किया साहब। इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर की पूरी कमी है। कीबोर्ड जो है अच्छे नहीं थे, कीबोर्ड का क्वालिटी बिल्कुल ना, किसी का कीबोर्ड चेंज किया गया था, ठीक है, वहाँ पे किसी का भी इवन दो वेरिफिकेशन तक कंप्लीट ना हो पाया है लोगों का सर। लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि यहाँ चेंज करो, हर आदमी कह रहा है हमसे मतलब नहीं, TCS वाला कह रहा है हमसे मतलब नहीं, SSC वाला कह रहा है हमसे ये मतलब नहीं, एक सर इसने बोला हमसे मतलब नहीं, और जब थोड़ा वो करने लगे तो दरोगा जी को बुला के लेके आ गए साहब। अब बताइए, और था पावर फेलियर भी 3 बार, सबको बाहर करके ताला बंद कर दिया। 3 बार पावर फेलियर हुआ, 3 बार लाइट गई, 3 बार लाइट के बाद रीस्टार्ट करने में सिस्टम टाइम सर, आप 15 मिनट का टाइपिंग टेस्ट है सर, उसमें 3 बार लाइट कट गई साहब। हाँ सब लोग हैं। हाँ सर, कहते 5 की हालत भैया बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। एक बार वो उसको प्रेस करो तो प्रेस ही नहीं हो रहा है, जी वो दबाओ तो वाई प्रेस हो रहा है। 2000 की स्ट्रोक आते हैं, 1911 मेरे टाइप हो गए थे, 3 मिनट मेरे पास समय बचा, लास्ट में लैग कर रहा है, स्क्रॉल नहीं हो रहा है, मेरी लाइन छूट गई, सिस्टम लैग कर रहा है, स्क्रॉल यहाँ पे वीडियो बनेगा पूरा, वो भी अपना सफाई देना चाहे तो वो भी बता सकते हैं आगे, अगर ये ना हो कि वो भी करके दिखा देना, मैं टाइपिंग वो करके दिखा दे। किसी भी कीबोर्ड का नंबर पैड का 0 नहीं दब रहा था, किसी भी का भी, एक भी बंदे का, सबने ये कंप्लेन किया। वो अपनी सफाई देगा, हमें वो करके दिखा दे, भी बंदा अंदर है तो यही बंदा। सिक्योरिटी पर्पज से मैं अंदर नहीं जा सकता हूँ, लेकिन अगर कोई ऐसा हो अंदर से आना चाहे, अपनी बात रखना चाहे, बर्बाद हो गया। हमें बाहर नहीं आने दे रहे थे, बोला था नहीं कर, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं, बोले मैं मतलब मेरे पास कोई पद नहीं है, ऐसा बोलते हैं। हमें बाहर नहीं आने दे रहे थे, बोले आप करा के जाओ, आपको एब्सेंट नहीं तो काम किया जाएगा, रिजल्ट नहीं आएगा, जबरदस्ती कराओ, रिजल्ट नहीं आएगा। दरवाजा बंद कर लिया था अभी लोगों ने। इंफ्रास्ट्रक्चर सही नहीं है, कीबोर्ड चेंज होने चाहिए। इस एग्जाम में अगर 15 मिनट का टाइपिंग का टेस्ट हो रहा है तो टाइपिंग के लिए टाइपिंग का कीबोर्ड होना मस्ट है। और यहाँ पे जो टाइपिंग जितने भी कीबोर्ड हैं सब पुराने और सारे के जंक हैं, सारे जंक हैं जो कि पूरे फंसे हुए हैं, चल ही नहीं रहे हैं। कोई भी बच्चा ऑनलाइन एग्जाम है तो कंप्यूटर एक्सपर्ट लाएं, ये 250 रुपये भाड़े के लेबर क्यों लाते हैं जब वहाँ किसी को पता नहीं है। अच्छा, जैसे हम एक बार फिर से क्लियर करते हैं कि जैसे आप गए हो गए, आपको 10 मिनट का जो शुरू मिलता है आपने किया, हाँ बुलाया गया था, कोई सुन ही नहीं रहा था, कह रहा था वो आ रहे सब लोग ऐसे गोली देते रहे, कोई नहीं आता। किसी का भी 0, किसी का दबी नहीं रहा था, नंबर पैड तो किसी का भी नहीं चला था, लेकिन किसी का भी नहीं किया, वो किसी की पूरी रो नहीं चल रही थी, किसी का 5 नहीं चल रहा। हम अगर मान लें कि 100 में 50 लोगों का सही हुआ है, लेकिन जो 50 से खराब है उसका जिम्मेदार कौन है? मान चलिए वो 50 चले गए हैं पर यहाँ पर कुछ खड़े हुए हैं, इनका जिम्मेदार कौन होगा? नहीं, कुछ लोग और भी थे वो कह के चले गए, उन्होंने गड़बड़। हाँ बहुत सारे लोग हैं कह के चले गए, बहुत लोगों की ट्रेन छूट रही थी, बाहर जाना था, कोई दिल्ली से आया था, कोई यहाँ से जाएगा ही सर ना। और ये लोग भी चाहते हैं कि बंदा परेशान होकर चला जाए। ये लोग दबाव बना रहे थे कि अगर आप वेरिफिकेशन नहीं कराएंगे नहीं आएगा, सब खराब है, टाइपिंग का बिल्कुल नहीं चल रहा है, कीबोर्ड काम नहीं लैग कर रहे हैं सब, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है, लोगों में बर्बाद हो गया, कोई रिस्पांसिबिलिटी नहीं ले रहा है, कोई कीबोर्ड नहीं चेंज हो रहे हैं। 2-3 साल की तैयारी बर्बाद है, जिसका जिम्मेदार कौन है? बड़ी मुश्किल से प्री से लोग मेज में आते हैं, मेज में टाइपिंग के लिए इंस्टीट्यूट है ही नहीं, यहाँ पे टाइपिंग होना ही नहीं चाहिए, ये लोग मना करना चाहिए कि हम टाइपिंग नहीं करेंगे, ये टाइपिंग के इंस्टीट्यूट ही नहीं है। अच्छा, ये सिर्फ यहाँ पे रिटर्न एग्जाम के हम लोग यहाँ पे टाइपिंग करवा दे कहीं तो आप लोग टाइपिंग करके दिखा पाएंगे? सारे लोग यहाँ पे, अरे एक का भी तो सही होता है ना, सबके ही गलत हो रहे हैं। बिल्कुल दिखा देंगे, मेरे पास कुछ कहेंगे बहाना बना रहा था, कुछ नहीं, कुछ बहाना नहीं है, आना नहीं है, उनकी प्रॉब्लम थी, उनका प्रॉब्लम है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम है तो है वहाँ पे। ये सब लोग बोल रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रॉब्लम था, तो आया नहीं कोई, कह रहा था ये आ रहे वो आ रहे, यही कहते रहे बार बार।